से मैं दवाई दे रही हूँ, हल्की हम्म। सी खांसी मुझे कम भी लगी। हम्म। मतलब मुझे वो दवाइयाँ देने की जरूरत तो नहीं पड़ रही है अभी तक। वेरी गुड। तो मैंने आपसे बात की थी ना। हाँ जी, हाँ हाँ। हाँ हाँ, तो मुझे मेरी बेटी को दिखाना था, 4 इयर्स की है वो। ओके। तो उसकी खांसी एक्चुअल में 2 साल से हम परेशान हो रहे हैं। ठीक होती है, फिर वो 2-5 दिन नॉर्मल रहती है, फिर उसको थोड़ी थोड़ी चालू होते होते बहुत ज्यादा हो जाती है। तो ओके। मैं डॉक्टरों को बहुत ज्यादा दिखा चुकी, मतलब इसका दवाई लेती है जब तक ये ठीक रहती है, पर अगर मैं इसका दवाई का कोर्स खत्म कर दूंगी तो इसको हम्म। वापस स्टार्ट हो जाएगा। मैंने होम्योपैथिक भी चालू किया था, तो 2-3 महीने इसके बिल्कुल खत्म हो गई थी। हम्म। फिर मुझे लगा अब इसके खत्म हो गई तो डॉक्टर, मतलब गलती मेरी थी, डॉक्टर ने मुझे बोला 1-2 साल रखना है। तो फिर हम्म। मैंने इसको नहीं रख पाई, मुझे लगा ठीक हो गई तो अब बंद कर देते हैं, क्योंकि बच्चे लेते ही नहीं ना टाइम टू टाइम। तो फिर हम्म। उसके बाद इसको वापस चालू हो गई। और अब मैं होम्योपैथिक दे रही हूँ, तो इसकी बड़े बात कंट्रोल में नहीं आती है होम्योपैथिक से। हाँ। तो फिर ज्ञाता भैया ने मुझे सजेस्ट किया कि आपको दिखाऊं मैं। तो अच्छा। तो मैम आपका क्लिनिक कहाँ पर है? मेरा रांदेर रोड पे है। ओके, एक चीज पूछनी थी। एक मेरे फ्रेंड की डॉटर है, शी इज 4 ईयर ओल्ड। तो ओके। उसको लंग्स का और खांसी का इशू चल रहा है काफी टाइम से। हाँ हाँ। तो ऐसे भी पेशेंट्स को आप देखते हैं क्या, बच्चों को? हाँ, देखते हैं। उसको बहुत एलोपैथिक ट्रीटमेंट्स और नेबुलाइजर और काफी कुछ मतलब फेस कर लिया है उसने। हम्म। और काफी टाइम से प्रॉब्लम है, और हम्म। काफी डायग्नोस करा है, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है और वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रही है। हम तो देख सकते मैंने हैं ना, आपका एक बार आपका उनका सजेस्ट किया। फाइल्स। हाँ। हाँ, मैंने सजेस्ट किया है आपका। हाँ। तो कब आप अवेलेबल मिलेंगे, तो वो पूछना था मुझे। कल है ना, मैंने 11 बजे का किसी को नहीं दिया है अपॉइंटमेंट। वेडनेसडे अपना मीटिंग रहता है करके, ओके, मीटिंग। हाँ वैसे ही रहते हैं वो भी, राइट राइट। है ना। ठीक है, तो मैं बोल देता हूँ उनको 11 हाँ बजे का। हाँ। और हाँ, मैं उनको आपका नंबर दे देता हूँ, वो आपसे डायरेक्ट आगे की बात कर लेंगे। अच्छा, तो भी कंफर्मेशन चलेगा। का भी होगा। और जो जैसे एक मैं खांसी में चीज तो बोल मैंने रही आपको थी ना। बताया ना, कल मैंने हाँ एक ही टाइम दिया था, कल आपने हाँ बोला तो ये हाँ। रात भर आराम से सो गई थी, बस वो क्या बात सुबह। है। हाँ हाँ। हाँ, सुबह कान की वजह से ये रोई थी। हाँ हाँ। बाकी ऐसे खांसती रहती है नींदों में, पर हाँ, वो नहीं खांसी थी। नींद में नहीं खांसी आई ना, बहुत अच्छा है। हाँ, जैसे मैं दवाई दे रही हूँ, हल्की हम्म। सी खांसी मुझे कम भी लगी। हम्म। मतलब मुझे वो दवाइयाँ देने की जरूरत तो नहीं पड़ रही है अभी तक। वेरी